सो अक्षय, वेयर डू यू सी योर सेल्फ इन 5 ईयर्स? सर, इन 5 ईयर्स आई विल बिकम द सीईओ ऑफ दिस कंपनी। सर, आफ्टर 5 ईयर्स यू विल बी गिविंग द इंटरव्यू ऑफ माय कंपनी। सर, आफ्टर 5 ईयर्स वन ब्यूटीफुल वाइफ एंड टू क्यूट किड्स। So hey buddy, this is Akshay Sadavarte, your Gyani buddy for today. So let's consider a scenario here. कि आप जिस पोजीशन पे अप्लाई करना चाहते हो वहाँ पे ओवर 50 एप्लीकेंट्स ने अप्लाई किया हुआ है. सो द आंसर टू द क्वेश्चंस लाइक दिस वन विल डिटरमाइन इफ यू गेट योर जॉब और नॉट. सो इन दिस वीडियो वी विल सी कि वॉट इज द पर्पस बिहाइंड आस्किंग दिस क्वेश्चन, वॉट शुड बी द की पॉइंट्स वी शुड कंसिडर वाइल कंस्ट्रक्टिंग अ आंसर ऑफ आवर ओन. And I'll even throw in some sample answers for you to consider in the end. So make sure you watch this video till the end. Also, if you are new to this channel, please subscribe and like this video if you think it helps you in your interview preparation. Let's get started. So as I said, we need to understand why is this question being asked to us. So according to me, there are only three main reasons. The first is that they want to know, the company, it wants to know if you will stick with them in the long term. Secondly, they want to know what your career objectives are and what you are willing to do to achieve them. Lastly, they want to know if you will be indeed an asset to the company or not. What is that in your skill set or what is that in your personality that will lead the company forward and will generate it a huge amount of revenue. So now I will tell you 4 main points to consider while constructing your own answer to this question. Number one, it would be great if you can make them think that over the period of time you will acquire greater number of skills because of which you will get more efficient at work, due to which the company will earn more profits. Second, आपको उन्हें यह भरोसा दिलाना है कि आप उनको आगे छोड़कर नहीं जाओगे. Because if you do so, then them investing in you, training you and sharing their experiences with you will all go to waste. Because they wanted you to be their ideal employee. इसलिए उन्होंने इतना आप में invest किया था और आप अगर बीच में से छोड़कर चले जाओगे तो ये सब waste. तो भले ही अगर आपका 5 साल बाद MS करके बाहर जाने का प्लान होगा तो ये उनको तब बताना ठीक नहीं है, क्योंकि देन व्हाई विल दे हायर यू. आप खुद ही उनको रीजन दे रहे हो आपको ना सिलेक्ट करने का. अगर आप अपने पापा के साथ बिजनेस में काम करोगे बाद में आगे जाके 2-3 साल में, तो वो भी उन्हें बताने की जरूरत नहीं है कि सर आई विल बी स्टार्टिंग अ बिजनेस विथ माई फादर, बिकॉज आप खुद ही बता रहे हो कि मैं आपको छोड़ के जाने वाला हूँ, तो दे विल नॉट हायर यू इन द फर्स्ट प्लेस. पॉइंट नंबर 3, you have to assure them that you will be an asset for their company if selected. मतलब कि आप आगे जा करके proper leadership qualities दिखाओगे, आप new recruits को train करोगे, अपना experience share करोगे और company की growth में आप contribute करोगे. ये भी आपको उन्हें अपने answer through दिखाना है. Number 4, don't be overconfident and give answers like कि I will become the CEO of this company or I will be sitting in your chair in the next 5 years. Because this is idiotic if not arrogant. Because maybe सामने वाला बंदा जहाँ पर आज है वह उसको वहाँ पर आने के लिए 10-15 साल लग गए होंगे. CEO बनना किसी कंपनी का कुछ 5 साल की बात नहीं होती. तो अगर आप ऐसे फालतू के आंसर्स दोगे तो your chances of being selected drop down to 0 instantly. Also ऐसे आंसर्स देना कि I'll be married and have kids or I'll be a settled woman or a settled man with my family in let's say any city of your choice. ऐसे answers देना उनको ये दिखाता है कि आप में drive नहीं है, passion नहीं है. तो ऐसे answers भी हमें avoid करना है, क्योंकि इन answers का वो क्या करेंगे, right? मतलब ये answers गलत नहीं है पर इन answers, ये answers उन्हें अपनी कोई qualities नहीं बताता है. So considering all these points which I told you, comment your answer in the comment section below. I will review them all. In the meantime, मैं आपको कुछ sample answers बताता हूँ पढ़ के कि कैसे answers होने चाहिए. ये ज़रूरी नहीं है कि आप इन्हीं answers को use करो. एक बहुत अच्छा होगा कि अगर आप खुद का answer बना पाए इस video को देखकर.
तो पर फिर भी एक रेफरेंस के लिए मैं आपको कुछ सैंपल आंसर्स दिखाता हूँ अभी स्क्रीन पर। सो गाइज, दिस इज माई ब्लॉग ऑन www.gyanibade.com, माई वेबसाइट। सो आई विल बी श्योर टू गिव यू द लिंक ऑफ दिस ब्लॉग इन द डिस्क्रिप्शन बिलो। सो लेट्स सी सैम्पल आंसर वन। नाउ दिस आंसर यू शुड गिव इफ यू आर अ फ्रेशर। इट गोज लाइक, आई लुक फॉरवर्ड टू लर्न न्यू स्किल्स एंड इम्प्रूव माई नॉलेज टू एडवांस माई करियर। इन 5 years फ्रॉम नाउ आई सी माई सेल्फ एज अ नॉलेजेबल प्रोफेशनल, हैविंग एन इन डेप्थ नॉलेज ऑफ द कंपनी एंड द इंडस्ट्री। सो दिस इज अ स्वीट एंड सिंपल आंसर। नाउ इफ यू आर अ प्रोफेशनल हैविंग फ्यू ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस अंडर योर बेल्ट, यू कैन गो लाइक, इन 5 years आई वुड लाइक टू बी एन इंडस्ट्री एक्सपर्ट दैट अदर्स कैन कम फॉर आइडियाज, हेल्प एंड स्ट्रेटजी। आई हैव हैड अमेजिंग मेंटर्स एंड मैनेजर्स इन माई पास्ट पोजिशंस, सो आई वुड लाइक टू बी एबल टू प्रोवाइड सिमिलर गाइडेंस, पोटेंशियली टेकिंग ऑन लीडरशिप रोल्स। फाइनली आई वुड लाइक टू हैव टेकन द लीड ऑन अ प्रोजेक्ट आई एम पैशनेट अबाउट। आई एम मोटिवेटेड बाई कनेक्टिंग माई इनिशिएटिव्स टू द कंपनीज लार्जर गोल्स एंड आई एम एक्साइटेड बाई द प्रोस्पेक्ट ऑफ गेटिंग मोर एक्सपीरियंस इन दैट। अ मोर जनरलाइज्ड आंसर कैन बी लाइक, इन द फर्स्ट 5 years आई सी माई सेल्फ बिकमिंग अ ट्रू एक्सपर्ट एंड मास्टर एट माई रोल। आई प्लान टू रियली इमर्स माई सेल्फ इन द पोजिशन एंड अंडरस्टैंड द एरियाज दैट कैन बी इम्प्रूवड ऑन एंड रियली गेट टू नो द इन्स एंड आउट्स ऑफ द बिजनेस। आई विल वर्क हार्ड एंड लुक आउट फॉर अपॉर्चुनिटीज टू मेक द टीम एंड डिपार्टमेंट रियलाइज माई पोटेंशियल सो दैट दे कैन ट्रस्ट मी टू टेक ऑन मच मोर चैलेंजिंग टास्क इन द फ्यूचर। सो दिस वेयर द सैम्पल आंसर्स। इफ यू वॉन्ट टू चेक आउट अदर ब्लॉग्स विच वी मी एंड अदर ज्ञानी बडीज हैव रिटन, मेक श्योर यू चेक आउट दिस सजेस्टेड पोस्ट हियर। आई विल बी श्योर टू लिंक दिस लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बिलो। सो गाइज, दिस वॉज ऑल फ्रॉम माई साइड। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो ने आपको थोड़ी भी हेल्प की होगी आपके इंटरव्यू प्रिपरेशन में, तो मेक श्योर यू लीव अ लाइक एंड कमेंट योर व्यूज इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। मैं आपके सारे आंसर्स पढ़ने वाला हूँ कि आप किस किस तरीके से इस क्वेश्चन को आंसर करोगे। ऑल्सो इफ यू वॉन्ट टू मेक वीडियोज विद अस, यू कैन फिल आउट द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। सो दैट्स इट गाइज, वी विल बी बैक विद सम मोर वीडियोज लेटर ऑन, सो मेक श्योर यू सब्सक्राइब अस। Have a nice time until then. Bye bye.